अगर एक्शन मूवीज में साउंड ना हो तो ये लोगों के लिए बहुत ही बोरिंग बन जाएगी। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि एक्शन मूवीज में यूज होने वाले ये साउंड इफेक्ट को कैसे बनाया जाता है? आइए जानते हैं। आपने फिल्मों में बोन ब्रेकिंग की कई सीन्स देखे होंगे जिन्हें फोले आर्टिस्ट सब्जियों और अखरोट को तोड़कर कुछ इस तरीके से बनाते हैं। वैसे ही तलवारबाजी के साउंड इफेक्ट को इन फोले आर्टिस्ट के द्वारा कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। और बता दें कि पंच के साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए फोले आर्टिस्ट मांस पर मुक्के मारकर कुछ इस तरीके से बनाते हैं।